नमस्कार दोस्तों। ठंडियों में खांसी की समस्या बहुत होती है और चलिए आज खांसी की सबसे इफ़ेक्टिव मेडिसिन के बारे में जानते हैं। दोस्तों ये है डॉक्टर रेकवेक की जस्टिशिया मदर टिंचर। मैं आपको दिखाता हूँ और यह मदर टिंचर को लेने से आपको किसी भी तरह की खांसी हो, चाहे वो सूखी खांसी हो, चाहे वो गीली खांसी हो, चाहे वो कफ काफ़ी निकल रहा हो, चाहे कफ आप बहुत ज़्यादा घरघराहट हो, चाहे एक्यूट ब्रोंकाइटिस हो या एलर्जिक ब्रोंकाइटिस हो, ये बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। तो जस्टिशिया मदर टिंचर आप 20 बूंद आधे कप पानी में दिन में 3 से 4 बार, गुनगुने पानी में दिन में 3 से 4 बार लीजिए। आपको आराम 1-2 दिन में लगेगा, तो फिर इसे लगभग 15 दिन कंटिन्यू करें और आपकी खांसी ठीक हो जाएगी। तो ये बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है और 235 रुपीज़ की डॉक्टर रेकवेक में आती है। आशा करता हूँ कि आपको ये शॉट अच्छा लगा हो। प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा।